हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गाइस? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर तमाल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी A23 डिवाइस है? जी गाइस, अगर आपके पास भी सैमसंग का A23 डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आने रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर मैं इस को 100% है फिक्स कराऊँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक की तरह यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वेब लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से का स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी हो चुका है, स्पीकर में से पानी कैसे निकालें। A to Z स्पीकर में कोई भी प्रॉब्लम है, आपको इस वीडियो को एंड तक फॉलो करना है। मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर आपको जो टिप्स एंड सेटिंग बताने वाला हूँ, सेम सेटिंग आपको अपने डिवाइस में फॉलो करनी है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको करना क्या है, सेटिंग में जाना है। जैसे आप सेटिंग में आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। सबसे पहली बात तो जैसे कि सॉफ्टवेयर अपडेट का, जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है, हमारे पास स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। गाइस यहाँ पर एक चीज बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में जनरली होता क्या है, अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आए थे जिसके समय काफ़ी सारे इशूज देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका डिवाइस स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है, तो आप नेक्स्ट अपडेट का वेट कर सकते हो, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रील करेंगे, उसमें आपके बग हैं प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर के साथ ही फिक्स होगा। देन यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर के ऊपर ही, एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है हेयरिंग एनहेंसमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फोन स्पीकर, तो आपको चेक करना है कि आपका स्पीकर लेफ्ट है कि राइट है। अगर ये लेफ्ट या राइट दिखाई दे रहा है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना, प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। यहाँ से आप चाहें तो स्पीकर को बंद भी कर सकते हो, एक स्पीकर बंद कर सकते हो। जिनके मोबाइल में 2 स्पीकर होते हैं उनका एक हो जाएगा, जिनके में एक है वो परमानेंटली बंद हो जाता है। तो आपको चेक करना लेफ्ट है कि राइट है, तो वहाँ पर आपको बीचों बीच में कर देना। किसी भाई का सवाल तो हमारा तो वैसे भी डिफॉल्ट पे लगा हुआ बीचों बीच में, फिर भी साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है, तो आपको करना कि एक बार लेफ्ट या राइट कर देना और फिर दोबारा से बीचों बीच में लगा देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, तो आपको इसे एक बार हिला देना और वहीं पे लगा देना बीचों बीच में, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन सिंपली आपको वहाँ बैक, जैसे बैक आओगे अब आपको सिंपली ब्राउजर पे जाना है, गूगल पे किसी पर भी, और यहाँ पे आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे कि यहाँ पर क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर फर्स्ट नंबर पर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, थोड़ा सा स्क्रीन को ऊपर करना है, या आपको बॉक्स वगैरह जो कि पानी से निकलता हुआ, इस पर आपको टैप करना है। जैसे आप टैप करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी टेस्ट वगैरह कुछ भी भरा आपको स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। एक और चीज़ बोलना चाहूँगा, यहाँ पर ऐड वगैरह आ सकते हैं क्योंकि हम गूगल पर हैं, तो आपको ऐड को हटा देना, ठीक है। तो अब चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं। सबसे पहली बात तो गाइस यहाँ पर कुछ इस प्रकार से, यहाँ पर टैप करने से काफ़ी लाउड साउंड होता है, धूल मिट्टी सब कुछ निकाल कर फेंक देगा, पानी वगैरह भर चुका है स्पीकर में, पानी भी निकाल कर फेंक देगा, आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा। उस कंडीशन में आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो सिंपली आपको आना बैक। तो गाइस यहाँ पर ये तो कुछ सेटिंग, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक की तरह यहाँ पर पहली बार आयो सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना है।